हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे YouTube चैनल में दोस्तों आप लोग का स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप खांसी का इलाज कैसे कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, अगर आपको खांसी आ रही है या सिंपल खांसी हो या कफ वाली खांसी हो, तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको उसी के बारे में बताएंगे, यानी दोनों के बारे में बताएंगे कि आप दोनों खांसी कैसे ठीक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो के टॉपिक की तरफ चलते हैं। मेरे प्रिय दोस्तों, अगर आपको नॉर्मल खांसी आ रही है तो दोस्तों आपको अदरक की चटनी, हाँ दोस्तों, अदरक और नमक मिलाकर उसको उसका चटनी बनाएं और उसको शाम को सोते समय उसको चाटें। दोस्तों इसको एक हफ्ता करने से आपकी जो खांसी है वह ठीक हो जाएगी। दोस्तों ये तो हो गया पहला नुस्खा। और दूसरा नुस्खा क्या है दोस्तों, मैं आपसे कहूंगा कि अगर आप हमारे YouTube चैनल में दोस्तों नए हैं तो हमारे YouTube चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब करें। यह फ्री है दोस्तों, इसका कोई पैसा नहीं लगता है। तो दोस्तों दूसरा नुस्खा क्या है कि आपको पंसारी की दुकान से कमल गट्टा लेना है। आप बोलेंगे तो वह दे देगा दुकानदार। तो दोस्तों उसको लाने के बाद उस पर शहद लगा के उसको चाटे। दोस्तों सुबह शाम चाटना है इसको। दोस्तों एक हफ्ता के अंदर आपकी भी खांसी जो है वह ठीक हो जाएगी। दोस्तों तीसरा नुस्खा यह है कि दोस्तों यह कफ कफ वाली खांसी का इलाज है या काली खांसी कह सकते हैं। तो दोस्तों उसके लिए आपको फिटकरी लेना है। हाँ दोस्तों फिटकरी लेना है। फिटकरी को तवा पर उसको भूनना है। दोस्तों उसको भूनने के बाद आप उसमें चीनी मिलाएं। दोस्तों फिटकरी एक रत्ती लेना है, ज़्यादा नहीं यूज करना है। एक रत्ती लेना है, उसमें चीनी मिलाना है और चीनी मिलाकर उसको सुबह शाम खाना है। हाँ दोस्तों सुबह शाम, सुबह नाश्ते के बाद और शाम को खाना खाने के बाद। दोस्तों एक एक रत्ती लेना है पानी के साथ। दोस्तों हमें आशा नहीं विश्वास है कि आपकी जो काली खांसी है या कफ वाली खांसी है दोस्तों वह ठीक हो जाएगी। दोस्तों बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कुछ और जानकारी चाहिए तो आप हमसे पूछ सकते हैं या वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। चलते हैं अगले वीडियो में एक नए जानकारी के साथ मिलेंगे दोस्तों। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय।